गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। सो आज हम बनाने जा रहे हैं दही बल्ले। सो हमने दाल भिगो दी थी रात को और अब हमने उसको पीस लिया। और पीसने के बाद इसमें गाइस हमने इनो और सॉल्ट और ज़ीरा और हल्का सा बेसन ऐड करके इन सबको मैरिनेट करके इसको अच्छे से हमने फेंट लिया। और फेंटना बहुत अच्छे से है गाइस, तभी सॉफ्ट होंगे भल्ले। फेंटने के बाद गाइस हमें पापड़ी भी बनानी थी। सो मैंने पापड़ी बनाना स्टार्ट कर दिया। पहले ये मैंने मैदे की बनाई है, हल्का सा सॉल्ट और अजवाइन डाल के। इसको ना ज़्यादा क्रिस्पी करना है ना ज़्यादा खस्ता करना है गाइस, मीडियम रखना है। फिर हमने इसको कर दी फ्राई और फ्राई करके ये रेडी हो चुकी है। और इसी ऑयल में हमने भल्ले फ्राई करना स्टार्ट करें। सो भल्ले फ्राई कर रहे हैं हम, आप देख सकते हो। सो गाइस अगर आपको भी अच्छा लगता है दही भल्ले, सो आप घर पे बना सकते हो। इजी है बहुत रेसिपी एंड बहुत टेस्टी भल्ले बनते हैं। सो ये हमने भल्ले सारे फ्राई कर लिए। पापड़ी भी बन के रेडी हो चुकी है जैसे आप देख रहे हैं। और ये भल्ले हमने हल्के गुनगुने पानी में हींग डालने के बाद भल्ले भिगो के रखने हैं 2-3 घंटे के लिए। और फिर उसके बाद सर्व करिए। ये मैंने गुड़ और इमली की चटनी बनाई, ये बनाई मैंने हरी चटनी, और ये है मेरी दही जिसमें मैंने हल्का सा चीनी ऐड करा है। और उसके बाद ये है अनार गाइस, और ये मैंने रेडी कर लिया है सारा मसाले वसाले डाल के। सो गाइस बहुत टेस्टी थी। सो आप भी बनाएं और एंजॉय कीजिए। थैंक यू। अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।